ਸੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਨਿਕਲ ਗਏ ਆ ਜੀ ਘਰੋਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰਾਮੋ ਜੀ ਫਿਲਮ ਸਿਟੀ। ਰੋਡ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਰੋਡ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹਾਈਵੇ ਹੈ ਤੇ 80 ਤੋਂ ਘੱਟ ਗੱਡੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਚਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। 80 ਵਾਲੀ ਲੇਨ ਤਾਂ ਦੂਸਰੀ ਹੈ, ਇਹ 100 ਵਾਲੀ ਲੇਨ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਤਾਂ 100 ਵਾਲੀ ਲੇਨ ਹੈ। ਲੇਨ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਹੈ ਨਣੀ ਜੀ ਇੱਥੇ, ਤੇ 2 ਵੀਲਰ ਤੇ 3 ਵੀਲਰ ਇਸ ਹਾਈਵੇ ਤੇ ਅਲਾਉਡ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੜਨ ਦਿੰਦੇ ਹਾਈਵੇ ਤੇ। ਅੱਛਾ, ਕਮਾਲ ਗਵਾਏ ਲਿਆਈਏ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਚੜਾਈਏ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ। ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰੋ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਉਂਗਲ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਲਾਸਟ ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਰਿਪੋਰਟ ਕਰਾ ਕੇ ਕੀ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲੋ, ਤੂੰ ਉਂਗਲ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਣੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਏ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਬੇਝਿਆਈਆਂ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਕਦੇ ਕੋਈ ਕਾਬੀ ਕਾਬੂ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੇ ਅਸੀਂ ਕਾਬੂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਨੋਰਮਲ ਗੱਲ ਹੈ, ਕੋਈ ਅੰਦੇ ਚੋਂ ਕੱਲ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਹੋਇਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਗਲਤ ਹੋਇਆ। ਰੋਡ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਦੇਖੋ ਬਸ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਮੌਸਮ, ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਫੁੱਲ ਔਨ। ਬਾਕੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਸ਼ਿਮਲੇ ਨੀ ਵਸਣਾ, ਕਸੌਲੀ ਨੀ ਵਸਣਾ, ਚੰਬੇ ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰ। ਰਾਮੋ ਜੀ ਫਿਲਮ ਸਿਟੀ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਦੇਖੋ ਟਿਕਟ ਕਾਊਂਟਰਾਂ ਤੇ ਰਸ਼ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਈ ਕਮਾਲ। ਇੱਧਰ ਦਿਖਾਇਓ, ਇੱਥੇ ਟਿਕਟ ਹੈ ਜੀ 1250 ਪਲੱਸ ਟੈਕਸਿਸ, 1475 ਰੁਪੀਸ ਦੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਆਲਮੋਸਟ। ਬਟ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਂਬੋ ਟਿਕਟ ਵੀ ਹੈ, ਉਹ 500 ਰੁਪਈਏ ਉਹਦੇ ਐਕਸਟਰਾ, 500 ਪਲੱਸ ਟੈਕਸਿਸ 2065 ਰੁਪੀਸ ਦੀ ਪਈ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਟਿਕਟ, 2065 ਰੁਪੀਸ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡਵੈਂਚਰਸ ਪਾਰਕ ਵੀ ਨਾਲ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਪੇਂਟ ਬੋਲ ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਨਾਲ ਨੇ। ਟਿਕਟ ਲੈਣ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਸਾਨੂੰ, ਰਸ਼ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਨਾਈਨ 45 ਤੇ ਇੱਥੇ ਓਪਨਿੰਗ ਸੈਰੇਮਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਮਿਸ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ A very good morning to all the ladies and gentlemen, boys good and morning. Girls. Welcome to Ramoji Movie Magic. Here we have Space Yatra, KG Dunia and Action Theater. Ticket counter to ticket line to baad bus ne sanu itthe drop kar ditta hai ji. Baaki kehnde ne aa gate to baad dobara bus change hoegi fir oh ghumaange. Halki halki barish ho rahi hai. Baaki dekhde hain Movie Magic pahunch gaye hain ji. Itthe thoda bahut do teen cheezan itthe hai gi is to dekhan to baad ਬਾਹਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਸੀ ਅੰਦਰ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ इसके अंदर 2 करोड़ है, सो इसको लेके अच्छे से लूटपाट करना, नहीं तो हम राइट हैंड यूज कीजिए, राइट हैंड रेस योर बाइक दो बाइक। सब बाइक
बाइक रेसिंग साउंड ही आपको रंग सराई। सर आप लोग उधर ही रहो, मैं बताती हूँ सर। सर आ जाइए आप, इधर आइए सर। आपको हवा एकदम सुरक्षित है। लास्ट सीन है ना, चोर दो करोड़ से लेके भागते हैं। आप इंस्पेक्टर हो यहाँ पे। दिस इज योर बुलेट, सॉरी पिस्टल। इनसाइड दिस पिस्टल देयर इज ओनली वन बुलेट, एक ही गोली रहता है। लास्ट में ऐसे मारना पड़ेगा, शूट करना पड़ेगा। ओके सो मच जाएगा। हाँ सर, शक्ल से तो चोर लग रहे हैं। कोई बात नहीं सर, आप बैठे यहाँ पे। और सर सर इधर आइए, टीवी को भी आप देख सकते हो। तोड़ मत देना गुस्सा में से, ठीक है? यहाँ पे लेके मारना है जब मैं कहूंगी, नॉट नाउ। आप वेलकम टू फिल्मी दुनिया शो। और शाहजी फ्रांस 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 ओए इधर हो भाई। लेल दाग आ गया, लेल दाग। स्विट्जरलैंड। प्री वेडिंग शूट चल रहा है मन्नू दा। ओ जा मन्नू हवा खाने हैं। मैं आवाज तुहाडी चलानी नहीं बेचते हैं, मारी जाओ। आए आए सिरा सिरा स्वागतम स्वागतम। कुछ बोली चलो, किसी की आवाज नहीं आती मेरी। मूवी शोज देखने तो बाद हम विंटेज बस से लेके जाएंगे जी फिल्म सिटी वाल। बाहुबली सैट या होर फिल्म के सैट जो सारे दिखाएंगे सानू। ये विंटेज बसेस ने जी, उन्होंने उत्ते लेके जाएंगे। बहुत ही सोहनी जगह है जी, ये मस्ट विजिट। किधर है बंदे अपने? ते आ गया जी साडा रथ। और बाहर से दिल्ली के मुगल गार्डन जी सब है। तो यहाँ पे इस गार्डन में ज्यादातर हम डेस्टिनेशन वेडिंग्स ऑर्गेनाइज करवाते हैं। साइड से देख सकते हैं आप, ये लोकेशन का नाम है सियारा गार्डन। जी हाँ, लेफ्ट साइड से देख रहे हैं सियारा गार्डन। पैलेस फाउंटेन है और ये फाउंटेन गार्डन एरिया आप बैठे बच्चे देख सकते हैं। ये सियारा गार्डन नेक्स्ट पॉइंट देख सकते हैं आप लेफ्ट साइड में, एम्प्टी प्लेस दो एंट्रीज में। और इसको KGF 2 कलंक सूर्यवंश चंद्रमुखी KGF 2 या सिंघम फिल्म में भी देख सकते हैं। सिंघम KGF बाहु पूरा सेटअप आर्टिफिशियल है, कार्डबोर्ड से बनाए गए। जब भी फिल्म में चाहिए वैसा इसको मॉडिफाई करते हैं और फिल्म्स में वैसा इसको। तो आप ये टोटल लोकेशन देख सकते हैं मूवी RRR में। RRR KGF 2 में भी है।
रोहित शेट्टी की लास्ट फिल्म सूर्यवंशी में भी देख सकते हैं। ओके, सूर्यवंशी में भी ये सेट है। तो ये जो पूरा सेटअप है आपको नॉर्थ इंडियन सिटी दिखाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। नॉर्थ इंडियन सिटी दिखाने के लिए ये सेटअप इस्तेमाल करते हैं, सारा आर्टिफिशियल है। ये हो गया नॉर्थ इंडियन सिटी सेटअप। में मार्केट साउथ इंडियन सिटी का सीन बनाते हैं। तो यहाँ मार्केट साउथ इंडियन सिटी सीन्स फिल्म किए जाते हैं। तो आप इस लोकेशन को देख सकते हैं, रॉक स्टार रॉकिंग इंसान मद्रास की, चेन्नई एक्सप्रेस, सी आई डी मूसा, निशा माधवन, इंदिरा और पुष्पा फिल्म में गब्बर सिंह डीजे श्रीमंत लोगे। हम इधर से अंदर देख सकते हैं, हम ये स्टूडियो का छोटा सा गांव का सेट है। यहाँ बनेगा गांव का सीन, साउथ इंडियन विलेज सेटअप, साउथ इंडियन विलेज का सेटअप है यहाँ पे जी सारा। तो आप इसको चेन्नई एक्सप्रेस में देख सकते हो। आ कठपुतली जी यूज होया सी वाला सीन, चेन्नई एक्सप्रेस कठपुतली बिगिनिंग फिल्म में भी देख सकते हो। बाहुबली फर्स्ट पार्ट में भी ये सब सीन है। फैंसी लैंपोल नहीं रहेगा रोड के ऊपर, ये रोड हाईवे एज ए हाईवे यूज होते फिल्म से रोड को इस्तेमाल करते हैं। और अभी तो स्टूडियो है जो भी सेटअप है ये इंडोर फिल्म जिंदे विच बनती है जी, जैसे कि लेफ्ट साइड वाले बिल्डिंग में सेटअप बन रहा है सालार फिल्म के लिए। वैसे हेवी सेट्स इनके अंदर में डालते हैं, फिल्म होने के बाद हटा देते हैं। फर्स्ट मूवी इतने जो बनी सी 1997 दे विच का सेंट्रल जेल का सेटअप, सेंट्रल जेल का सेटअप आ गया, जेल सीन्स यहां फिल्म करते हैं, जेल का सेटअप आ गया जी, सारे जेल दे सीन इतने होते ने, अंदर चल रही है शूटिंग। तो ये जेल में आज हमारा ईटीओ प्रोडक्शन का टीवी सीरियल बन रहा है, तो आगे देख सकते हैं आप। सेट ऑफ भगवतम, वाह हैदराबाद स्टेशन मथुरा जंक्शन कासानोवा, इस पासे नहीं उधर हैदराबाद है परले पासे। ओ श्री गंगानगर, क्या बात है, जयपुर आगरा जोधपुर, क्या बात है, क्या बात है। गदर फिल्म दी शूटिंग इत्थे हुई है, गदर दी एक होर मूवी हैगी आंदी रणवीर सिंह ते हुंदी, ओ बहु ए दे विच कोला खत्म होया पे बुक्कर मारी पे मुंडे चढ़ जाओ चढ़ जाओ चढ़। वेलकम टू द सेट ऑफ बाहुबली, बाहुबली फिल्म दी शूटिंग सारी इत्थे हुई है जी। ये सारा मॉडल है जी बाहु, ये मूवी टाइम दी वेची रह गई बेचारी, देवसेना नु कढ़ना भुल गए सी बाहर, हुण निकलन दी कोशिश कर रही है। ओए होशियार, हंसराय मिडा फ्यूल्स के संचालक मिडा जी, अंशुल आए, चल आयो यार। बाहुबली टू ये है जी, बाहुबली चैलेंज बिरयानी चैलेंज, पढ़ो ध्यान ना।
टेक अप द बाहुबली चैलेंज बिरयानी चैलेंज या प्योर मील कॉम्प्लीमेंट्री। जो बंदा बिरयानी चैलेंज कंप्लीट करेगा उन्हें एड्रेस पा के वॉल ऑफ फेम जिहड़ी कि पिछे बनी हुई है इत्थे भी बिठाया जाएगा फोटो। हाँ चैलेंज बिरयानी बाहुबली कंप्लीट होने बाद इत्थे बिठा के फोटोज होंगे। सो एड्डी वड्डी प्लेट होंदी है जी देख ही लो तुसी। नहीं नहीं ਜਿਹੜੇ ਖਾਣ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਟੀ-ਸ਼ਰਟ ਮਿਲੇਗੀ ਐਵੇਂ। ਆ ਪਲੇਟ ਹੈ ਜੀ ਵੱਡੀ ਬਰਿਆਨੀ ਦੀ, ਵੱਡੀ ਬਰਿਆਨੀ ਦੀ ਆ ਪਲੇਟ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਖਾਊਗਾ ਉਹਨੂੰ ਬਰਿਆਨੀ ਦੀ ਫ੍ਰੀ, ਜੇ ਪੈਸੇ ਵਾਪਸ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਲਿਖਿਆ ਤਾਂ ਫ੍ਰੀ ਜੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਖਾ ਲੇਗਾ ਤਾਂ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਖਾ ਲੇਗਾ ਤਾਂ ਹਾਂ ਤੇ ਖਾ ਸਕਦੇ ਗਵਾਇਆ ਸਾਹਿਬ, ਐਡਾ ਕਿਉਂ ਪਾ ਲਿਆ ਆਪਾਂ ਸਰੀਰ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਬੰਦਾ ਦੇਖ ਜੇ ਇਹ ਖਾ ਸਕਦਾ ਗਵਾਇਆ ਤਾਂ। ਗਵਾਇ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਹੈ, ਆ ਟੀ-ਸ਼ਰਟ ਵੀ ਨਾਲ ਫ੍ਰੀ ਹੈ ਜੀ। खलारे बल्लिए आ गई जी साडी बिरयानी। डोसा डोसा ते आ गया जी साडा 4 फीट का डोसा। ये तो देखो असि इन्हे तो फुल चुके गए रहेगी हजे खावे कड़ा जे रुक गए। हाँ जी गुबाया साहब हाउ यू फीलिंग? फीलिंग गुड। ननी जी ओके रिपोर्ट ऐ कर दे ऐ कर दे दो वारी। अंशुल जी हाँ जी थोड़ा थोड़ा मोटू जी मोटू छोटा स्पेशल बस। नाउ वी आर गोइंग टू साहस एडवेंचर पार्क। सही है सही है। चलो भैया पूरी सेफ्टी चाहिए इस बंदे की हमको, आपको महंगा पड़ेगा ये बंदा। ओए चेंज कर लगी है भाई दा सिस्टम पर लोकेशन दे। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹ ਸੂਟ ਨਹੀਂ ਪਹਿਣਾ ਗਵਾਇਆ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਉਹ ਕਰੋ ਮਤਲਬ ਮਹਿੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਮੰਗਾਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੀ ਘੜੀ ਦੇ ਦੇ। ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਟੋਪੀ ਲਾ ਕੇ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੀ ਘੜੀ ਦੇ। ਆ ਟੋਪੀ ਚ ਕੀ ਲੱਗਦਾ? ਇੱਕ ਡੱਪਾ ਲੱਗਦਾ ਡੱਪਾ ਮੇਰੀ ਘੜੀ ਦਾ। ਮੀਨ ਜੀ ਹਾਂ ਸਰ ਸੇਫਟੀ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਸੇਫਟੀ ਫੁੱਲ ਹੈ ਸਰ ਪਹਿਲੇ ਵੇਟ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਭਾਈ ਆਕਾ ਯਾਰ ਛਤਰੀ ਵੀ ਦਿਓ ਸਾਥ ਮੇਂ डिग पे फिर गुबाया जी गोइंग गुबाया इधर है लो खुइयां दा बाऊ फस गया खुइयां दा होवे उन्हों दे भी शाट हो गए। हां जी की हुंदा है? हां जी दसो एक करी मौत दे मुंह जा। ओ मैडम वकेशन छोड़ो मैं मौत दे मुंह च खड़ा मैं रस्सी दे चढ़ा खड़ा मखोल गवाया आप फौज च भी जाना आ देख ला बच्चे आ गए निके निके शर्म मान कोई यार हमको जाने दो पहले ननी तो यार ये तो बाद में जाएंगे ननी तो
चल इसको जाने दो, मैं बोल रहा हूँ सर, हेलो सर, लोकेशन अंशुल डरावना नहीं है, चल बेटा। ननी जी बस कर गए ने, डर लग रहा कहते वापस जा रहे हैं। चल जान दे जान दे, नहीं आंदा यार, मैं जाना। वेदर देखो कितना घंट हो गया, बहुत ही सोहना वेदर हो रखा इत। अंशुल जी का डायलॉग ऐसा अनोखिक नज़ारा मैंने आज तक नहीं देखा। ननित जी डर के वापस। हाँ जी गवाया साहब, करदियां कुछ कहना चाहोगे? बस मेरे ना पहुंचे तो 2-2 करोड़ सारे दे दे। अच्छा शर्म मान शर्म। अंकल आंटी तो भी लेना वीडियो से लेना है तो काम कुत्ता ही जी। की करे राम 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 राम। लेवल 3 भी पास हो गया जी, है तो औखा ही सी। लेवल 4 लेवल 4 भी पास हो गया जी। लोकेश गवाया जी ने हुण 6th लेवल ते। अंशुल निकल रहा विच्चों। अंशुल कैसे है? अंशुल अंशुल की हवा ठह ठीक है। गवाया साहब खड़े ने। हाँ जी मौत है घर दे छित्र मारन गए, कितना गया क्यों इन्हों नाल तू देखी डेथ लिखी मेरी जिंदगी दे मैं पते। बारिश आ रही है जी बहुत तेज, ते गिले होने वास्ते सन लिया इन्हें। गवाया कहंदा मैं कटप्पा कटप्पा, अब पता चलेगा कटप्पा। बहुत ही मुश्किल टप्पे, बड़ा तगड़ा जिहा बखाना है। गुबाए जाल जो तो बहुत भरावा बहुत औखे भरावा, अगा पुगा हिल गई सारिया, उत्तों मीह इन्ना तेज है साला सारा कुछ गिला हो गया। तू क्यों नहीं आया फिर? वेटर बनया खड़ा नहीं आ छड़ दे यार ला दे गुबाए लास्ट ते आ गए। मेनू एक गल दस भी रिस्क की आ तेनू? रिस्क एवें रुक जे ओ नहीं रुकदा यार, चल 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 गुबाए लास्ट ते आ गए ना, बेइज्जती करा लंडी नू, आपां बहुत अगे हो गए। चल ए लंडी साला फट्टू रह गया, बैठ जा बैठ जा बैठ जा। ऐतकी ननित पहली बारी तेरी बनती है, पहला भी भज गया तू यार डर के। ननित माउंटेन ड्यू पियाओ, डर के आ गए जीत काके। मौत ही नहीं रही बड़ा औखा काम है, तेरे तो हुंदा नहीं।
ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਵਾ ਸੱਚ ਤਾਂ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੱਡਾ ਕੁੱਖ ਹੈ ਮੈਂ ਨੀ ਮੇਰਾ ਨੀ ਯਾਰ ਦਿਲ ਮੰਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤਾਂ ਕਰ ਬਹਿ ਤਾਂ ਸਹੀ ਓਨੀ ਦੇਰ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਬਹਿ ਜਾ डर लगे वापस आ जी वीरे नहीं मेनू कोई डर गल मेरा मूड है नहीं सुना नहीं आपको जो बंकर दिए जाएंगे रेड टीम यू बिहाइंड द वॉल दैट वन अभी इन द रॉक वन ठीक है आप उसके पीछे जाइए नहीं हम सारे अलग अलग ही हैं पहली बात नहीं सर ब्लैक टीम आप उसके पीछे जाओगे तीन लोग और उसके लिए आपको क्या दिया गया बंकर दिया ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੈਸੇ ਅਜੇ ਘੰਟਾ ਦੋ ਘੰਟੇ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਸਪੈਂਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਬਾਰੇ ਦੱਸੀਏ ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਲੋਗ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਪਾਏ ਕਿਉਂਕਿ ਵਲੋਗ ਵੱਡਾ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਕੈਪਚਰ ਕੀਤੀਆਂ ਜੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਲੋਗ 'ਚ ਦਿਖ ਗਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਬਾਕੀ ਵਲੋਗ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਵੀ ਕਰਿਆ ਜੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਆ ਜੇ ਅਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਬਾਕੀ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਜੋ ਵੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈਗਾ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੁਬਾਇਆ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਨੀ ਜੀ ਦੇਣਗੇ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਮਸਟ ਵਿਜ਼ਿਟ ਪਲੇਸ ਮਸਟ ਸਹੀ ਹੈ ਚੱਲ ਚੱਲ ਅੱਗੇ ਬੋਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਇੱਕ ਕਰੀ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਓ ਨਾ ਨਾ ਯਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤੇ ਘੁੰਮਣ ਫਿਰਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੁੰਮਣ ਫਿਰਨ ਨੂੰ ਐਡਵੈਂਚਰ ਬਿਰਿਆਨੀ ਵਾਲਾ ਹੋਏਗਾ ਇੱਕ ਬਿਰਿਆਨੀ ਚੈਲੰਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਧੱਕਾ ਕੀਤਾ ਪਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਖਰਾਬ ਹੋਵਾਂਗੇ ਬਾਹੂਬਲੀ ਬਿਰਿਆਨੀ ਚੈਲੰਜ ਹੈ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪਲੇਟ ਹੈ ਬਿਰਿਆਨੀ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਤੀ ਹੈ ਵਿੱਚ ਵਲੌਗ ਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ 20 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਤਮ ਕਰਦਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਬਿਰਿਆਨੀ ਫ੍ਰੀ ਨਾਲ ਟੀ ਸ਼ਰਟ ਫ੍ਰੀ ਨਾਲ ਫੋਟੋਜ਼ ਫ੍ਰੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮੈਂ ਚੈਲੰਜ ਲਗਾਤਾ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਂਜੀ ਨਾਨੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਿਆ ਐਡਵੈਂਚਰ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਦਾ ਦੱਸੋ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਂਦੇ ਪੇਂਟਬਾਲ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਪੇਂਟਬਾਲ ਹੋਰ ਕੋਈ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਪੇਂਟਬਾਲ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਪਰ ਪੇਂਟਬਾਲ ਦੀ ਜਦੋਂ ਇਹਨੇ ਗਨ ਵੇਖੀ ਨਾ ਫਿਰ ਫੌਜੀ ਬਣ ਗਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਜੋਸ਼ ਹਾਊਸ ਦਾ ਜੋਸ਼ ਹਾਈ ਸਰ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸੁਣ ਲੋ ਆ ਚਲੋ ਜੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰਾਮੋ ਜੀ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਥੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਵਿਸ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਸਟਾਫ ਹੈ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬੋਲਣ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਚੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਰਿਹਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਥੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ ਤੇ ਬਾਕੀ ਟਿਕਟ ਵਗੈਰਾ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਆ ਬੱਸ ਪਾਰਕਿੰਗ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਊਗੀ ਸਾਨੂੰ ਕਾਰ ਸਾਡੀ ਉੱਥੇ ਖੜੀ ਹੈ ਤੇ ਬਾਕੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ